दोस्तों, बिहार में अब बिल्डोजर दनादन चल रहा है, खास करके जब से नई सरकार आई है और गृह मंत्रालय सम्राट चौधरी के हाथों में गया है। लेकिन बात परेशानी की ये है, जिनके घर गिराए जा रहे हैं उन्हें कहीं रहने के लिए जगह दी जा रही है या नहीं।